बात होने जा रही है। टॉस को जीता है महामुकाबले का पांडुरंग धर्मा पाटिल फैम टीम धनेश कुकसे ने, और पहले उन्होंने फील्डिंग करने का निर्णय लिया है। धनेश वन द टॉस, सिलेक्टेड फील्ड फर्स्ट। यू आर वॉचिंग द ग्रैंड फिनाले ऑफ जीएच कप गोवे बिटवीन धनेश कुकसे एंड मराठा पंजाब योगेश भोईर फैम टीम। ये आप देख सकते हैं दोनों टीमें, अख्तर शेख कैप्टन, जयेश पाटिल, कुमार गुंड, मतीन खान, आतिश गोडविंदे, विक्की मात्रे, हेमंत थराट, भावेश पवार, प्रतीक पाटिल, महेंद्र मागे, आकाश वाड़गड़े और सलमान अंसारी 12वें खिलाड़ी हैं, जबकि साकिब खान कैप्टन, बिलाल शेख, श्याम चौधरी, दानिश काजी, बाबा शेख, मुनाफ शेख, रकीब मिर्जा, यासिर शेख, औक्या, राजू पाटिल, प्रतीक और प्रतीक हैं 12वें खिलाड़ी। क्या बात है, राजू पाटिल शायद टीम में एक रणनीति के साथ आए हैं, क्योंकि टीम एकजुट नहीं हो पा रही थी ग्रैंड फिनाले में, यही कारण है कि राजू पाटिल टीम में आ गए हैं। एक बात है कि राजू पाटिल के पास एक ऐसा अनुभव है जिसको वो क्रुशियल मोमेंट में कैश कर सकते हैं। अगदी बरोबर, अजूनही आठवते मला सिद्दीक भाबे सर, प्रत्येक सामना मी बघितला आहे राजू पाटील यांचा, पेशाने ऍडव्होकेट आहेत, मात्र आज संघामध्ये त्यांना आपण खेळताना बघणार आहोत। चांगला क्रिकेटर आहे आणि इथे ग्रँड फायनल, आता मात्र या स्पर्धेचा शेवटचा सामना मेगा फायनल, कोणता संघ चॅम्पियन बनेल याच्याकडे सर्वांचं लक्ष आहे। बैक टू क्रिकेट इज गोइंग टू बी अख्तर शेख ओपन द बॉलिंग अटैक। दोनों टीमों को जोरदार तालियों से स्वागत करें, सातवीं मर्तबा फाइनल में टकरा रही है। फर्स्ट बॉल अख्तर शेख, बॉल टू श्याम चौधरी, टकिंग ऑन द ऑन साइड, दे गो फॉर वन, लुकिंग फॉर अ सेकेंड, इन कम थ्रो फ्रॉम द डीप, नाइसली प्लेड बाय श्याम चौधरी ऑफ द मार्क विथ टू, एंड मराठा पंजाब योगेश भोईर फैम टीम टू फॉर नो विकेट। Today's Raju Patil, Rajesh Patil included in Maratha side in play 11. One of the genius cricketer and one of the experienced campaigner. Akhtar Sheikh. Bows to Sham, short rising delivery. White signal from umpire. And one for the over, also signal from umpire. That was a high bouncer. One to score now, score was up to 3 without loss. Welcome all of you. Lot of guests today on VIP dice. Akhtar Sheikh. Heavy breeze running over the ground at Panch Koshi Cricket Ground, Gove. Akhtar Sheikh. Bows to Sham. This time another lovely looking push. Covers these stumps. And with the stroke batsman through for one, Maratha Punjab moves up to 4 without loss. Bhushan Matre from Gundoli, all the best for Maratha Punjab. Akhtar Sheikh facing him, Baba. Left arm round wicket. Bows to Baba, put away on the onside. Oh, what a catch! This is the brilliant taken by Jayesh Patil. He is the best fielder. He is the best fielder. You have to see in replay what a taken by Jayesh Patil. Great catch. Best catch of the Jayanuman Trophy, Gove. Look at that. Slogging dash ball. Oh, excellent. Look like the catch of Godi. Godi mein gend aa gayi thi. Atishya Surekha jhel paayala mile Jayesh Patil cha madhye madhun. Mitrano, ja wicket cha avashyakta hoti to wicket prapta kartana Akhtar aapalya paayala mile sanghacha karnadhar aahe. Aani frontline golandaj, wicket taker golandaj asa mhatla jate. आणि त्याच प्रकारचा क्रिकेट त्याच्या मध्ये पाहायला मिळतंय. न्यू बॅट्समॅन इन किंग ऑफ भिवंडी क्रिकेट बिलाल शेख.
अख्तर शेख टू बिलाल शेख, मराठा पंजाब 4 फॉर द लॉस ऑफ बाबास विकेट. Boss to Bilal, sweep as ball beautifully over the backward square leg. One bounce cross the boundary for 4. Nice stroke played by Bilal off the mark with boundary. Great shot from Bilal Sheikh, put away. Right of the fielder. Akhtar bows to Bilal, this time drive. And there is a overthrow, in comes return, finally batsman taken 2. Akhtar Sheikh is not happy there. Two more to total now. Maratha Punjab 10 for the loss of 1 wicket. Akhtar Sheikh. Boss to Bilal, this time a delicate cover drive. There is the fielder in deep. Atish Godwin is there, but with the stroke batsman through for 1. That marks end of the first over of grand finale. Maratha Punjab losing a toss, batting first here. 11 for the loss of 1 wicket. एक ओवर की समाप्ति, 11 रन, 1 विकेट. आप देख रहे हैं महामुकाबला, खिताबी जंग, मेगा फिनाले, मराठा पंजाब और धनेश कुकसे के बीच में. जय हनुमान ट्रॉफी गोए आप तक लाए हैं वन मैन शो सुनील भगत. काफी मान्यवर मंच पे सभी का हार्दिक स्वागत है. गेंदबाजी के लिए भावेश पवार को बुलाया गया है. बहुत ही खूबसूरत मौसम, चमकती हुई धूप, तेज हवाएं मैदान के ऊपर बह रही है. 7वीं मर्तबा इस सीजन में दोनों टीमें फाइनल में टकराई है. लेफ्ट आर्म राउंड विकेट जाते हुए, इस मर्तबा कट करने की कोशिश, कॉट बिहाइंड की अपील, लेकिन अंपायर अब हेमंत ठाकुर लेग अंपायर के पास जा रहे हैं. देखिए अंपायर का निर्णय अंतिम रहेगा. दोनों टीमें, आपको अंपायर के डिसीजन को मान्य करना है, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का कहना है. दोनों अंपायर आपस में सलाह मशवरा करते हुए, कट करना चाहता बिलाल ने शरीर के करीब, अपनी जगह पे आएंगे, उसके बाद डिसीजन देंगे हेमंत ठाकुर. यस इज आउट. बहुत बड़ी विकेट. संदेश एक बात है, भले से 7 मरतबा ये टीमें टकराई है, माना के 6 फाइनल आ रहे हैं, लेकिन इससे ये नहीं होता कि मराठा पंजाब का खेल अच्छा नहीं है. जो टीम 8वीं मरतबा फाइनल में पहुंची है, वो टीम में काफी दम कम है. अगदी बरोबर आहे सिद्दीक भाबे सर. मी अवक्याला एक प्रश्न देखील विचारला होता की फक्त प्रयत्न नाही आहे, जिंकून दाखवावं लागेल आपल्याला ही स्पर्धा, कारण की भरपूर झालं. धनेश आज आहे सध्या तरी भिवंडी टेनिस क्रिकेटमध्ये, तिथं कुठेतरी एक फायनल येणं गरजेचं आहे मराठा पंजाब या संघासाठी, त्याच्यासाठी ही तयारी देखील करणं गरजेचं आहे. यस, एक फायनल जीत चुकी आहे, 6 की रनर्स आहे, लेकिन मराठा पंजाब लगातार फायनल में पहुंची तो इसका सबूत है कि वो भी बहुत बड़ी टीम है. धनेश्वर पाटिल ने खारबाव से धनेश 11 को ऑल द बेस्ट कहा. भावेश पवार लेफ्ट आर्म राउंड विकेट जाते हुए, फुल टॉस गेंद, ड्राइव किया परेश ने, गेंद को ऑन साइड में डीप मिड विकेट पर, 1 रन बनता हुआ, 1 रन से स्कोर 12. पिछले सीजन में धनेश ने जब 10 कप जीते थे तो एनआर बोरपारा, स्वयंभू पायगांव, बी इंडियन, महेंद्र स्पोर्ट्स का रिकॉर्ड एक ही साथ तोड़ा था एक सीजन में सबसे ज्यादा कप जीतने का. इस सीजन में अभी तक 10 कप जीते हैं. देखना है कि अपना रिकॉर्ड क्या अपने ही घर में तोड़ती है या यहां तोड़ती है.
भावेश पवार श्याम चौधरी के लिए। स्मार्ट दबा, टैप किया सीधा फील्डर के पास, आउट हो गए श्याम चौधरी डिपिश गली में। खराब शॉट, लूज शॉट। बड़े मैच के खिलाड़ी और हर मैच के खिलाड़ी भावेश पवार, बड़ा मैच रहता है तो उनमें तो ना जाने एक अलग ही उनका खेल रहता है। दो बड़े झटके दिए, पहले बिलाल शेख को आउट किया, उसके बाद इनफॉर्म बैट्समैन श्याम चौधरी को आउट किया। अधूरे मन से शॉट को खेला था, टैप किया था, डिपिश गली में आउट हुए श्याम। नए बैट्समैन साकिब खान जा रहे हैं बल्लेबाजी को। दो विकेटें गिरी है, स्कोर है 12 रन, 3 विकेटें गिरी है। कमाल की बॉलिंग कर रहे हैं भावेश पवार। अब हमारे दाई और बाई और बिल्कुल पैक क्राउड हो चुका है, सामने भी दोनों स्टैंड अब भर चुके हैं। फरदीन ठानवाल ने मापोली से मुनाफ साकिब और मराठा पंजाब को ऑल द बेस्ट कहा, लेकिन ऑल इज वेल नहीं है। भावेश पवार, ओ कटर ऑफ स्टम्प के बाहर, गेंद को लगभग वाइड पिच किया था और गेंद अंदर कटी थी। आइए रिप्ले में देखते हैं, क्या खूबसूरत गेंद थी ये, देखिए कितना मोमेंट था। भावेश पवार, साकिब को अपील और आउट LBW, टो क्रशर थी और बल्ले को नीचा भी नहीं कर पाए और फिर से मराठा पंजाब की बल्लेबाजी कठिनाइयों में। विकेटों के सामने थी, हवा में लहराती हुई गेंद आई थी, टो क्रशर थी, गति परिवर्तन था और आउट हो गए साकिब खान। 5 गेंदों में 1 रन दिया है हरफन मौला खिलाड़ी भावेश पवार ने और 3 झटके दिए हैं, वो भी मैंडेटरी पावर प्ले में। इससे अच्छी बॉलिंग क्या हो सकती है किसी की भी, इसीलिए मैं उन्हें प्राइड ऑफ भिवंडी कहता हूं और हरफन मौला कहता हूं। हर फन जानते हैं, विकेट कीपिंग करते हैं, बॉलिंग करते हैं, बैटिंग करते हैं, आउटफील्ड में कहीं भी फील्डिंग करते हैं। यहाँ पर मेरे ख्याल से हैट्रिक नहीं है, बीच में डॉट गेंद गई है। सामना करने के लिए तैयार यासिर शेख। भावेश पवार की गेंद कॉपी बुक स्टाइल में खेल दिया बॉलर की जानिब बिना किसी रन के। रन लेना चाहते थे परेश। क्या ओवर खत्म हुआ है, क्या बॉलिंग की है इस ओवर में भावेश पवार ने। थैंक यू सो मच कमेंट्री बॉक्स। मैं विनंती करते आयोजक है सुनील दादा भगत यांना की आपण आपल्या शुभाश्री संतोष तुलसीराम पाटील साहेब यांचं आपण स्वागत आणि सन्मान करायचंय। व्यासपीठावर उपस्थित मान्यवरांचं स्वागत आणि सन्मान सुनील दादा भगत यांच्या शुभास्ते केला जात आहे। मान्यश्री संतोष तुलसीराम पाटील साहेब यांचं स्वागत आणि सन्मान जय हनुमान चषक 2020 या स्पर्धेमध्ये स्वागत आणि सन्मान केला जात आहे। मित्रांनो, प्रत्येक मान्यवराला सन्मानित केला जात आहे या व्यासपीठावर। जब तक सत्कार होगा मैच रुका रहेगा। त्यानंतर विद्यमान सरपंच मान्यश्री विनोद दशरथ भुईर साहेब उपस्थित आहेत, त्यांचं देखील स्वागत आणि सन्मान। सुनील दादा भगत आपण आपल्या शुभास्ते करब या स्पर्धेच्या माध्यमातून। जय हनुमान ट्रॉफी 2020 या स्पर्धेमध्ये उपस्थित मान्यवरांचं स्वागत आणि सन्मान मित्रांनो केला जात आहे। जसं जसं वेळ आहे तसं तसं आपण स्वागत आणि सन्मान इथे करत आहोत मान्यवरांचं। या स्पर्धेचे आयोजक सुनील दादा भगत यांच्या शुभास्ते स्वागत आणि सन्मान केला जात आहे।
विनोद दशरथ भुईर साहेब यांचं स्वागत आणि सन्मान. विद्यमान सरपंच आहेत गोवेगावचे. त्यानंतर मित्रांनो, त्यानंतर मान्यश्री विकास पाटील साहेब आहेत उपसरपंच गोवेगावचे, त्यांचं देखील आपण स्वागत आणि सन्मान आपल्या शुभहस्ते करायचं आहे. सुनील दादा भगत यांच्या शुभहस्ते स्वागत आणि सन्मान व्यासपीठावर केला जात आहे मान्यवरांचं. उपसरपंच आहेत गोवेगावचे, साहेबांचं स्वागत आणि सन्मान या व्यासपीठावर केला जात आहे. विकास पाटील साहेबांचं स्वागत आणि सन्मान केला जात आहे व्यासपीठावर. मित्रांनो, स्वागत होत आहे वीरेन दयानंद चोरगे साहेबांचं स्वागत आणि सन्मान करण्याची मी विनंती करतोय. सुनील भगत साहेबांना की आपण आपल्या शुभहस्ते वीरेन दयानंद चोरगे साहेबांचं स्वागत आणि सन्मान करायचंय. युवा नेता आहेत, येणाऱ्या काळामध्ये सर्व भिवंडीच्या सर्व लोकप्रिय जे आहेत प्रेम तितकंच प्रेम त्यांच्या मुलावर देखील आहे. वीरेन दयानंद चोरगे साहेबांचं स्वागत आणि सन्मान या व्यासपीठावर केला जात आहे. सुनील दादा भगत यांच्या शुभहस्ते हा स्वागत आणि सन्मान केला जात आहे व्यासपीठावर. मित्रांनो, स्वागत आणि सन्मान केला जाईल व्यासपीठावर. त्यानंतर मान्यश्री विनोद वसंत ठाकरे साहेब उपस्थित आहेत, उपाध्यक्ष भाजपा यांचं देखील आपण स्वागत आणि सन्मान करायचं आहे. सुनील दादा भगत आपण आपल्या शुभहस्ते स्वागत आणि सन्मान करायचं आहे. विनोद वसंत ठाकरे साहेब आहेत उपाध्यक्ष भाजपा, त्यांचं स्वागत आणि सन्मान केला जात आहे. या सत्कारानंतर पुन्हा एकदा आपण ग्राउंड मध्ये जाणार आहोत व्हॉइस ऑफ ठाणे सिद्धिक भाबे सरांकडे. ओ टू कॉमेंट्री बॉक्स सिद्धिक भाबे सर. बहुत बहुत धन्यवाद संदेश. दो ओवर की समाप्ति पे हम देख रहे हैं तो बहुत ही नाजुक स्थिति है मराठा पंजाब की. 12 पर 4 विकेट गिरे हैं. गेंदबाजी के लिए अख्तर शेख को कंटिन्यू रखा गया है. परेश को बल्ले के नीचे से निकल गई. सबसे बड़ी बात यह संदेश के जो बॉलिंग की है पूरे टूर्नामेंट में धनेश के गेंदबाजों में, उसमें उन्होंने पेस को कंट्रोल किया और वेरिएशन पे ज्यादा ध्यान दिया है. अगदी बरोबर, चांगली गोलंदाजी पाहायला मिळते या स्पर्धेमध्ये. अख्तर शेख परेश को खींच के मारा, एलिवेशन नहीं है. गेंद लॉन्ग ऑन पे पहुंची है. भावेश पवार है वहां पर, सिर्फ एक रन बनता हुआ. 13 पे पहुंचा स्कोर. यासिर शेख को पिंच हिटिंग के लिए भेजा है तेज रन बनाने के लिए. देखना है कि यासिर शेख तेज रन बनाते या नहीं. हालांकि आज का टॉस भी जीता धनेश ने. इस मरतबा आड़े बल्ले से मिस टाइम स्ट्रोक है. नो मैन्स लैंड में गेंद है. 2 रन बने. दूर से खिलाड़ी पहुंचे प्रतीक. 2 रन से स्कोर आगे सरकता हुआ मराठा पंजाब का 15 रन 4 विकेटों के नुकसान पर. ये बात है कि इस सीजन में मराठा पंजाब नो डाउट एट ऑल, अगर हम ग्रैंड फिनाले को निकालते हैं तो उनके बाकी जितने भी मैचेस हैं उन्होंने बहुत अच्छे से जीते हैं. नंबर 2 पे रैंक कर रही है. बढ़िया गेंद बीट किया ऑफ स्टंप के बाहर. कटर थी. उंगलियों का जादू फेरते हुए अख्तर शेख तुरंत ही दूसरे ओवर के लिए आए. जब देखा कि भावेश पवार ने दूसरे ओवर में काफी दबा दिया और बाएं हाथ के गेंदबाज को मदद है तो विवेक शिलार नहीं है. इस मरतबा तेज गेंद सीधा रख दिया. विराज चोरगे जी हमारे बीच से विदा लेते हुए, उनके शो को देखना ना भूलिए डे एंड नाइट. बालाजी कप दयानंद चोरगे विराज चोरगे और जीतू मानेरकर की देन. लेफ्ट आर्म राउंड विकेट. फुल टॉस गेंद लेकिन घी का लड्डू भी नहीं खा पाए. आउट हो गए लॉन्ग ऑन पर. थैंक यू सो मच डीजे आणि कॉमेंट्री बॉक्स. मित्रांनो, उपस्थित मान्यवर कक्षामध्ये बलगावचे समाजसेवक
आणि या स्पर्धेसाठी सदिच्छा भेट देण्यासाठी माझ्याशी रोशन हरिदास पाटील साहेब उपस्थित आहेत. मी सुनील भगत दादांना विनंती करतो की आपण आपल्या शुभहस्ते स्वागत आणि सन्मान करायचा आहे. माझ्याशी रोशन हरिदास पाटील साहेब उपस्थित आहेत. सन्मान आपण आपल्या शुभहस्ते करायचं आहे. मित्रांनो, ही स्पर्धा कालपासून सुरू झाली आहे. BC4 फॉर्मॅटच्या माध्यमातून ही स्पर्धा खेळली जात आहे आणि मेगा फायनल पाहण्यासाठी इथे रोशन हरदास पाटील साहेब उपस्थित आहेत. या स्पर्धेची आठवण यादगार मायेची शाल दिली जात आहे. सन्मान चिन्ह देखील दिलं जात आहे. त्यानंतर मनेश्री रोकना आहे अंपायर्स, मॅच को रोकना आहे जब तक सत्कार हो. गो टू कॉमेंट्री बॉक्स सिद्धिक भावेश सर. खेल की अब शुरुआत होती हुई भावेश पवार को कंटिन्यू रखा गया है. विवेक शेला टीम में नहीं है. ग्रामीण का मैच अपना खेल रहे हैं. तो दो ओवर अख्तर शेख ने किए, बहुत किफायती गेंदबाजी, 14 रन दिए और 2 विकेट लिए. बहुत बढ़िया गेंद, क्रीज में पीछे खेल रहे थे, बीट किया परेश को. नए बैट्समैन दानिश काजी आए हैं बल्लेबाजी के लिए. लेफ्ट आर्म राउंड विकेट, ओ बढ़िया गेंद, किनारा लेकर विकेट कीपर के पास, 4th विकेट भावेश पवार के खाते में. हनुमान पाटिल ने बहुत अच्छी ऑफिशियल स्कोरिंग की है. बहुत खूबसूरत लेट स्विंग गेंद थी. आइए देखते हैं किस तरह से आउट हुए थे वहां पर. 4th विकेट लिया है भावेश पवार ने. ये देखिए, ओहो क्या मोमेंट था गेंद में. 15 रन 6 विकेट गंवाने के बाद बिल्कुल एक स्वागत आणि सन्मान करूया. मनेश्री तानाजी अनंत पाटील साहेबांचं स्वागत आणि सन्मान करून घेऊया आपण व्यासपीठावर. मी विनंती करतोय सुनील दादा भगत यांना की आपण आपल्या शुभ असते आपण तानाजी अनंत पाटील साहेबांचं आपण स्वागत आणि सन्मान करायचंय. मित्रांनो, स्वागत सन्मान देखील खूप इम्पॉर्टंट आहे कारण की मान्यवर खूप उशिरापासून व्यासपीठावर बसलेले आहेत. ऑर्गनाइज कमिटी याचं बोलणं आहे की सर्वांचं मान सन्मान होणं गरजेचं आहे. तानाजी स्फोटक बल्लेबाज आहे 40+ के. गो टू कमेंट्री बॉक्स. धन्यवाद. भावेश पवार 4 विकेट ले चुके हैं और अब तक केवल उन्होंने 1 रन दिया है. 8 गेंदों में 4 विकेट. भावेश पवार नए बैट्समैन अक्षय उर्फ औके आए हैं जिन्होंने लेट आत्माराम गुलवी में 29 रनों की अच्छी बारी इसी स्थिति में खेली थी. इस मरतबा गेंद साइड आर्म थी, शरीर से टकराई, शॉर्ट स्क्वायर लेग पर लेग बाय. रन अभी जाकर 15 से 16 पे पहुंचे, 6 विकेटों के नुकसान पे, 16 फॉर द लॉस ऑफ 6 विकेट. धनेश कुकसे एक ऐसी टीम है, कौन है और कौन नहीं है फर्क नहीं पड़ता. कई ऐसे मैचेस है विदाउट भावेश पवार जीते गए इस सीजन में, विदाउट जयेश पाटिल जीते गए, विदाउट विवेक शिलार जीते गए, विदाउट हेमंत हरड जीते गए और विदाउट प्रतीक पाटिल जीते गए. भावेश पवार अपने स्टेप में चूके, डेड बॉल का इशारा अंपायर का. 16 रन 6 विकेटों के नुकसान पे निराश किया है फिर से बल्लेबाजों ने मराठा पंजाब के फैंस को. दानिश को अपील और आउट. हैट्रिक पे नहीं लेग बाय था. 5वां विकेट लिया है भावेश पवार ने 2 रन देकर. थैंक यू सो मच कमेंट्री बॉक्स. मी विनंती करतो आहे सुनील दादा भगत यांना की आपण मानेश्री देवराज म्हात्रे साहेबांचं स्वागत आणि सन्मान करायचंय. ग्रामपंचायत LBW टो क्रशर सदस्य आहेत देवराज म्हात्रे साहेब यांचं स्वागत आणि सन्मान आपण आपल्या शुभहस्ते करायचंय. जसं जसं वेळ आहे आपल्याकडे आपण स्वागत आणि सन्मान सर्व मान्यवरांचं करत आहोत या स्पर्धेच्या माध्यमातून. देवराज म्हात्रे साहेबांचं स्वागत आणि सन्मान करताना आपण पाहतोय. त्यानंतर मान्यश्री शशिकांत पाटील साहेब आहेत अध्यक्ष गावदेवी सेवा मंडल यांचं आपण स्वागत आणि सन्मान आपण करायचं आहे. सुनील दादा भगत या स्पर्धेचे आयोजक आहेत.
मित्रांनो हे मेगा फायनल समाप्तीनंतर बक्षीस वितरणाच्या समाप्तीनंतर साऊथ आफ्रिका इथे रवाना होणार आहेत. सुनील दादा भगत यांच्या शुभ हस्ते आपण स्वागत करत आहोत. या सर्व मान्यवरांचं शशिकांत दादा पाटील अध्यक्ष गावदेवी सेवा मंडळ यांचं आपण स्वागत आणि सन्मान करतोय. त्यानंतर मान्यश्री राजाराम पोषा पाटील आहेत व्यासपीठावर, त्यांचं देखील आपण स्वागत आणि सन्मान करायचा आहे. खेळकोड ओपनर अंपायर. मित्रांनो स्वागत आणि सन्मान होणं खूप गरजेचं आहे. राजाराम पोषा पाटील साहेब उपस्थित आहेत, त्या दादांचं आपण स्वागत आणि सन्मान आपण आपल्या शुभ हस्ते करायचं आहे. या स्पर्धेचे आयोजक सुनील दादा भगत एक चांगले क्रिकेटर देखील आहेत, मात्र थोडासा वेल आपल्यामध्ये आहे. त्यानंतर साऊथ आफ्रिका इथे रवाना होतील. एक आशारिया चार ओवर में दो रन देकर पांच विकेट, अगर एक विकेट लेते हैं तो इस सीजन का बेस्ट बॉलिंग फिगर भावेश पवार के नाम जाएगा. अभी तक उसामा और यासिर शेख के नाम है. दो ओवर एक मेडन दस रन और छह विकेट. अगर एक विकेट और चटका दिया भावेश पवार ने तो इस सीजन का बेस्ट बॉलिंग फिगर भावेश पवार के नाम जाएगा. भावेश पवार राजेश पाटिल को ओ बेस्ट बॉलिंग फिगर इस सीजन का भावेश पवार के नाम. अभी तक एक आशारिया पांच ओवर दो रन और छह विकेट. थैंक यू सो मच कमेंट्री बॉक्स. सिक्सर भी लगा तो भी रिकॉर्ड भावेश पवार के नाम रहेगा. मित्रों उपस्थित स्वागत होने गरजे है. चेनू भगत उद्योगपति गोवेगावचे स्वागत सन्मान अपन अपने शुभ हस्ते करायचे. It has been an outstanding bowling. इसे कहते हैं कमर तोड़ गेंदबाजी. थैंक यू सो मच चेनू भगत उद्योगपति गोवेगावची यांचं स्वागत आणि सन्मान. मी विनंती करतो या स्पर्धेचे आयोजक सुनील दादा हॅट्रिक पडाय भावेश पवार. विनोद भोईर दादा मी तुम्हाला विनंती करतो की आपण आपल्या शुभ हस्ते स्वागत करायचंय चेनू भगत उद्योगपति. मित्रांनो स्वागत आणि सन्मान केले जात आहे. चेनू भगत उद्योगपती आहेत आणि सुनील दादा यांचे बंधू आहेत. या सत्कारानंतर आपण पुन्हा एकदा ग्राउंड मध्ये जाणार आहोत. ओवर टू कॉमेंट्री बॉक्स. बेस्ट बॉलिंग फिगर अभी तक बना लिया इस सीजन का. हैट्रिक पे आ गए, हैट्रिक लेते हैं तो सिल्वर जुबली हैट्रिक रहेंगी सीजन की और इस स्पर्धा की दूसरी. भावेश पवार लेफ्ट आर्म राउंड विकेट जाते हुए इस मरतबा पुश किया एक रन तो जोरदार टालियां भावेश पवार के लिए. दो ओवर तीन रन और छह विकेट. इस सीजन 2019 और 20 का बेस्ट बॉलिंग फिगर भावेश पवार के नाम. यासिर शेख और उसामा का रिकॉर्ड टूट चुका है. थैंक यू सो मच कमेंट्री बॉक्स. मनीश्री आशीष यादव साहेब आहेत डेव्हलपर्स कल्याण यांचं देखील आपण स्वागत आणि सन्मान आपण करायचं. सुनील दादा भगत आपण आपल्या शुभ हस्ते. आशीष यादव साहेब आहेत कल्याणमध्ये, खूप मोठं डेव्हलप आहे त्यांचं, ते डेव्हलपरचे प्रोप्रायटर आहेत. आशीष यादव यांचं स्वागत आणि सन्मान आपल्याला आपल्या शुभ हस्ते करायचं आहे. मित्रांनो ज्याला कोणाला जर फ्लॅट हवे असतील तर आशीष यादव यांच्याशी संपर्क साधा. आपण कल्याणमध्ये खूप मोठे मोठे बिल्डिंग्स त्याने उभारण्यात आलेल्या आहेत, त्याचं स्वागत आणि सन्मान या स्पर्धेच्या माध्यमातून करण्यात येत आहे. त्यानंतर मित्रांनो उपस्थित सुनील, थोड्या वेळात आपण या मान्यवरांचं स्वागत करणार, तोपर्यंत ओवर टू कॉमेंट्री बॉक्स. अनप्लेएबल बॉलिंग आपने देखी भावेश पवार की. बेस्ट बॉलिंग फिगर इस सीजन का उन्होंने किया. दो ओवर तीन रन और छह विकेट. उसामा के दो ओवर दस रन और छह विकेट और यासिर शेख के दो ओवर दस रन और छह विकेट के रिकॉर्ड को तोड़ दिया. 17 रन पे 8 विकेट गिरी है. आकाश वरगड़े को सुबह में मैन ऑफ द मैच रहे थे, एक ओवर एक रन और दो विकेट लिए थे. बिल्कुल बल्लेबाजी को व्हाइट वॉश कर दिया है मराठा पंजाब के. आकाश वरगड़े खींच के मारने की कोशिश, व्हाइट 19 पर पहुंचा स्कोर. नए बैट्समैन मोनू बल्लेबाजी को आए, एक पे खेल रहे. 18 रन हो चुके हैं
काफी निराशाजनक बल्लेबाजी हम देख रहे हैं। आकाश वाड़करे फिर से गेंद ऑफ स्टंप से ज्यादा बाहर वाइट। अब मतीन खान उनके पास आए हैं कुछ कहने के लिए। एक रन से स्कोर 19 पे पहुंचा है। बेस्ट बॉलिंग फिगर इस सीजन का वो भी फाइनल में। इस मरतबा गेंद को मोड़ दिया अंदर आती हुई गेंद को ऑफ हिप्स। एक रन 20 पे पहुंचा स्कोर मराठा पंजाब का। भरत गजानन पाटील साहेब जर इथे कुठे उपस्थित असतील तर आपल्याला विनंती असेल की आपण व्यासपीठ राहायचे। जो क्रीडांगण आहे या पंचक्रोशीचं त्याचं अध्यक्ष आहेत आपल्याला मी विनंती करतो की आपण व्यासपीठावर यायचं। आपलं हार्दिक स्वागत आहे। क्या को बल्ले का बाहरी किनारा 9वां विकेट। कोई गलती नहीं की हर जगह भावेश पवार। कैच ले रहे भावेश पवार, विकेट ले रहे भावेश पवार। इस टूर्नामेंट का लोएस्ट स्कोर 36 रन है जो जयदुर्गा ने बनाया था और यहां पर 20 रन पर 9 विकेटें गिरी है। बल्लेबाजी के लिए रकीब मिर्जा आए हैं। सीजन में मेरे ख्याल से पहली मर्तबा बल्लेबाजी को आ रहे हैं रकीब। अंधाधुन बल्ला चला दिया स्पिन होकर गेंद विकेट कीपर के पास। हालांकि बल्लेबाजी बहुत सही भेजी थी लेकिन कोई भी चला नहीं। विजय पाटिला इस मरतबा हवा में तो केवल 21 रनों की चुनौती। जय हनुमान ट्रॉफी गोए को जीतने के लिए धनेश कुकसे के सामने 36 गेंदों में। व्हाट अ बॉलिंग भावेश पवार को बिग एंडे तमाम ऑडियंस। बेस्ट बॉलिंग फिगर ऑफ इन दिस सीजन 2019 and 20 2 over 3 runs and 6 wicket. Unplayable bowling from a pride of Bhiwandi Bhavesh Pawar Harfan Maula Khilari. Thank you so much Vijay Patil. Jar ithe upasthit astil tar apan vyaspitar yeun virat manvayacha ahe. Govegavche Jay Hanuman sanghache karnadar ahet. Aplyala vinanti asel ki apan vyaspitar yaycha ahe. Mitranno ek swagat ani sanman honar ahe vyaspitavar. मानश्री अमर पाटील साहेब उपस्थित आहेत उद्योगपती आहेत गोवेगावचे त्यांचं स्वागत आणि सन्मान। सुनील दादा आपण आपल्या शुभास्त करायचंय। अमर पाटील यांचं स्वागत आणि सन्मान व्यासपीठावर आपण करूया। मित्रांनो एक चांगला क्रिकेटर आहे। जेव्हा जेव्हा आपण भिवंडी BC4 स्पर्धा बघितल्या त्यामध्ये जय बोलीना सरोली पाडा संघामधून खेळत असताना विकेट कीपर बॅट्समॅन अमर पाटील यांचं स्वागत आणि सन्मान केला जात आहे। आणि जय हनुमान गोवे संघाचे एक चांगले क्रिकेटर अमर पाटील यांचं स्वागत आणि सन्मान सुनील दादा भगत यांच्या शुभास्ते आपण करत आहोत। हाच तो अमर पाटील आहे मित्रांनो जय बोलीना सरोली पाडा संघामध्ये चांगली कामगिरी केली होती। सर्वांना सन्मानित केलं जात आहे या व्यासपीठावर। विशेष सहकारी या स्पर्धेसाठी रोहन तरे हे यांचं देखील आम्ही आभार व्यक्त करतो। DJ बलवंत मंडप डेकोरेटर यांचं देखील आम्ही आभार व्यक्त करतोय। यानंतर दिलीप पाटील आहेत 40+ संघाचे एक जबरदस्त क्रिकेटर। व्यासपीठावर आपण यायचं आहे आपलं हार्दिक स्वागत आहे। आणि त्याचबरोबर विजय पाटील संघाचे कर्णधार 40+ संघाचे कर्णधार आपण देखील व्यासपीठावर आपलं हार्दिक स्वागत आहे। प्रत्येक मान्यवरांना आपण या स्पर्धेच्या माध्यमातून सन्मानित करत आहोत। प्रत्येक खेळाडूचं सन्मान होणं गरजेचं देखील असतो प्रत्येक कार्यक्रमामध्ये। लक्ष सिद्दीक बाबे सर पुन्हा एकदा सांगा आपण आपल्या सर्व खेळाडूंना। बंडू पाटील जर कुठेही असाल आपण प्रेक्षकामध्ये तर आपण प्लीज व्यासपीठावर येऊन विराजमान व्हायचं आहे। आपलं हार्दिक स्वागत आहे। कल हम देख रहे थे कि 80 बन रहे, 70 बन रहे, 85 बन रहे, 90 बन रहे, 98 बन रहे, लेकिन धनेश कुकसे ने ये चौथी टीम है जिसको अंडर 50 पे रिस्ट्रिकेट किया। कोई भी टीम को 50 का आंकड़ा छूने नहीं दिया।
उसका कारण रहा कि धनेश कुकसे की जो बॉलिंग रही वो बहुत ही तबाहकुन रही, लाइन ऑफ अटैक उनका अच्छा रहा, फील्डिंग ने 100% साथ दिया, इक्का दुक्का मौके तो गिर ही जाते किसी भी मैच में। वेलकम दिनेश दादा भुईर आगमन झालं, दिनू दादा शेलरगावचे माजी सरपंच आणि धनेश लिओन कुकसे संघाचे एक चांगले क्रिकेटर आहेत, सध्या तरी मॅचचा आनंद घेण्यासाठी आलेले आहेत। तर मी विनंती करतोय दिनू दादा आपण व्यासपीठावर या, आपलं हार्दिक स्वागत आहे। दिनू दादा भोईर रकीब मिर्जा गेंदबाजी की शुरुआत करते हुए सिर्फ 21 का लक्ष्य रखा है कप को जीतने के लिए धनेश कुकसे के सामने। बहुत ही खूबसूरत स्क्वायर ड्राइव, कोई मौका नहीं, अपनी जगह से भी कोई हलता, गेंद कवर पॉइंट बाउंड्री के बाहर, 4 रन। ये तो अजीब फॉर्म में है। थैंक यू डीजे दिलीप पाटिल दादा विनंती असेल की आपण व्यासपीठावर यायचे। मित्रांनो जय अनुमान गोवे संघ 40+ चा संघ आहे, त्या संघाचे निश्चितच कर्णधार आहेत विजय दादा पाटील यांचं स्वागत आणि सन्मान करत आहोत। या स्पर्धेचे आयोजक सुनील दादा भगत यांच्या शुभ हस्ते स्वागत आणि सन्मान। क्या शॉट खेला है, मूड बना दिया है, 11वां कप जीत के अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ने जा रही है पिछले सीजन के, और कल खुद के कप में पहला मैच महेंद्रा के सामने सुबह 9 बजे धनेश कप कुकसे में भी खेलने जा रही है। राजेंद्र भजागे जर कुठे प्रेक्षक वर्ग मध्ये असेल तर आपण व्यासपीठावर यायचं आहे। ये छठा मौका रहेगा कि किसी कप का पहला मैच खेलेंगी धनेश कुकसे। लेफ्ट आर्म ओवर द विकेट मतीन खान को, फिर से अच्छा ड्राइव बल्ले के फेस को खोलते हुए पॉइंट पर 1 रन, 5 पे मतीन खान और धनेश 5 रन बिना किसी विकेट के। सामना करने जा रहे हैं जयेश पाटिल, 16 रन और चाहिए जय हनुमान ट्रॉफी गोवे को जीतने के लिए। जयेश ट्रॉफी अच्छा ड्राइव, पैरों में गेंद को रखा था, बैकलीफ को नीचा कर यासिर के पास 1 रन। ओवरऑल 27 साल का टेनिस क्रिकेट का जो इतिहास है, सबसे कम गेंदों में चेसिंग का वो 5 गेंदों पर है, जब आरके ट्रॉफी 2009 में शांतानु ने 5 गेंदों पे मैच समाप्त किया था। ये कटआउट को लगता है सुनील भगत और अनिल भगत के, तो 1000 रुपये का इनाम है, आखिरी मौका है। एनएस बोटी के बैनर को भी लगेगा तो सोमनाथ पाटिल और निकेश पाटिल की तरफ से 1000 रुपये। सुना था, ओहो क्या कैच पकड़ा है मोनू ने, मतीन खान आउट, पहला झटका लगता हुआ धनेश कुकसे को। ये देखिए ऊपर लगी थी और डाइव करके बहुत खूबसूरत कैच, कैचेस विनिंग मैचेस। नए बैट्समैन विकी मात्रे आए हैं रन मशीन, रकीब को मिलने वाली ये पहली सफलता है। बिल्कुल एक तरफा ग्रैंड फिनाले, दुनिया में कोई भी शख्स एक तरफा प्यार और एक तरफा हार नहीं चाहता है। रकीब कट किया है गेंद को, डिपिश गली में गेंद को उठाया, 1 रन। वन साइडेड प्रेम एंड वन साइडेड गेम, 1 रन से स्कोर 7 पे पहुंचा है।
ताश के पत्तों की तरह बल्लेबाजी ढह गई थी मराठा पंजाब की। इस मरतबा अच्छा ड्राइव, गैप में गेंद जा रही है, यासिर दूर से आए हैं, दो रन बने, तीसरे की कॉल है। और ये जो क्रिकेट है इनका, ये सबसे अच्छा क्रिकेट है। कोई और टीम रहती दो रन लेकर चुप बैठ जाती, लेकिन ताक में थे वहां पर। तीन रन आए और एक ओवर समाप्त हो चुका है, दस रन आए, ग्यारह रन चाहिए हिस्ट्री बनाने के लिए, अपने रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए धनेश कुकसे को। दिलीप म्हात्रे दादांना विनंती असेल की आपण व्यासपीठावर यायचा आहे, गोवेगावची माजी सरपंच आहेत दादा, आपल्याला विनंती असेल आपण व्यासपीठावर यायचा आहे। दो हिस्ट्री 27 साल के बने, एक तो उसामा पॉइनियर के एक सीजन में चार हैट्रिक और एक धनेश कुकसे एक सीजन में 11 कप जीतने का रिकॉर्ड बनाने की तैयारी में। कट करने की कोशिश, बल्ले का सिरा शॉर्ट थर्ड मैन पर राजू पाटिल के पास, एक रन। जरा क्रिकेट प्रेक्षक जे आमचे बसलेले आहेत कुठे, आमचे आवी पाटिल एक चांगले क्रिकेटर आहेत आणि सध्या तरी मॅचचा आनंद घेण्यासाठी कुठेतरी बसले असेल, तर आपण विनंती असेल की आपण व्यासपीठावर यायचा आहे। 11 रन हो चुके ग्रुप ग्रामपंचायत रांजोली, आपल्या विनंती असेल की आपण व्यासपीठावर। इनफील्ड पे से खेल दिया, चार रन विकी म्हात्रे ने। कोणताही संघ जिंकला तर ते स्टम्प जे लेदर क्रिकेटर आमचे जे नेहमी खेळतात त्यांचे स्टम्प आहेत, तर आपण स्विच हिट किया है, ये भी गेंद थर्ड मैन बाउंड्री की तरफ सरक रही है, चार रन। कितने रन चाहिए चैंपियन बनने, दो रन। धनेश कुक से अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ने की तैयारी में और कल अपने ही घर में सुबह महेंद्रा से खेलने की तैयारी में। जे स्टम्प आहेत ते आमचे लेदर क्रिकेटर आहेत, त्यांचे स्टम्प आहेत, तर कोणीही स्टम्प घेऊ नका कोणताही संघ जिंकला तर। हवा में गेंद और एक रन बना, गेंद देखना है बाउंड्री की तरफ सड़क रही है, धनेश कुक से इज द चैंपियन ऑफ जे ट्रॉफी गोए, कांग्रेचुलेशन पांडु।